चिंटू गधे की तरह चल रहा था तो गधा इसके ऊपर बैठ जाता है क्योंकि दोनों ही गधे हैं। गाड़ी स्टार्ट कर। ठीक है समझ गया। गधा एक ही जगह गोल गोल घूम रहा था। तुम्हें शर्म है कुछ? चिंटू ने भागने को बोला, फिर ये कुछ इस तरह भागता है। गधा डर के मारे छिप जाता है। अब तू गया बेटा। तो चिंटू मोटिवेशन का डायलॉग बोल के इसको उठाता है। उठ जा। इससे काम नहीं बना तो इसको खींच के बाहर लाया और उसके ऊपर छोटे पत्थर गिराया, जिससे इसके अंदर ताकत आ जाता है। सिस्टम पार देंगे। फिर गधा सही से दौड़ने लगता है। कौन है बे तू? गधा चिंटू को उतारता है और फट से टेंट बनाकर आग जलाकर खाना पकाने लगता है। फिर चिंटू के लिए कुर्सी लगाता है। थैंक यू।